Welcome to VLearn. This is session 2 of data warehousing and data mining. Today we are going to cover different topics like multidimensional data model, data use in data warehousing, OLAP and data cubes, data warehouse schemas, OLAP operations that we are basically going to use in the data warehouse. Apart from this, we are also going to cover application areas of data warehousing, driving factors for data warehouse, and at last, objective of data warehouse development. Multidimensional data model. The first topic that we are going to cover is multidimensional data model. Kya hota hai multidimensional data model? So, this multidimensional model, basically, it views the data in the form of a डेटा क्यूब. पूरे डेवलपमेंट हाउस का डेटा वेयरहाउस का जो भी डेटा है उसमें से एक पर्टिकुलर पीस ऑफ डेटा को हमारा मल्टी डायमेंशनल डेटा मॉडल एक डेटा क्यूब्स की तरह देखता है. अ डेटा क्यूब अलाउ द डेटा टू बी मॉडल्ड एंड व्यूड इन मल्टीपल डायमेंशन. सेम डेटा क्यूब जो हमने एक्सट्रैक्ट किया है डेटा वेयरहाउस से दैट कैन बी मॉडल्ड दैट कैन बी व्यूड इन डिफरेंट पर्सपेक्टिव इन डिफरेंट डायमेंशंस. सो मीन्स सेम थिंग इज हैविंग different dimensions so that different perspectives are coming out. So now dimension are the perspective or entities with respect to which an organization wants to keep the record. Dimensions is what basically they are representing the perspective of different entities with respect to the organization in which we are going to maintain the records. So a multi-dimensional data model is typically organized around a central theme. जब हम बात करते हैं multi-dimensional data model की तो उसको store करने के regarding एक particular theme होता है जिसके around सारा data को store किया जाता है. Now you will be thinking that what could be the example of the theme? Yes, this is sales or for instance sales का data. जब हम अपने डेटा वेयरहाउस के अंदर मल्टी डायमेंशनल वे में डेटा को स्टोर करेंगे तो उसकी मल्टी डायमेंशनलिटी की जो सेंट्रल थीम वो हमने अभी क्या डिस्कस किया है सेंट्रल थीम दैट इज सेल्स. नाउ व्हाट सॉर्ट ऑफ डेटा इज बेसिकली यूज इन द डेटा वेयरहाउसिंग. अनदर इम्पॉर्टेंट टॉपिक दैट वी आर गोइंग टू कवर इज टाइप ऑफ डेटा दैट इज यूज इन द डेटा वेयरहाउसिंग. तो फर्स्ट वन इज transaction and reference data. What is transaction reference data? They are original data that is arising out of the various system. बहुत सारी organization से बहुत सारे systems से निकल के आने वाला data is basically called as a transaction data and are comparable to the data in the database. और वो data जो different sources से निकल के आ रहा है या different system से extract किया जा रहा है वो data के ऊपर एक comparative study की जाती है. किससे कंपैरिजन किया जाता है वो डेटा जो कि हमारे डेटाबेस में स्टोर होता है और देन दिस एक्टिविटी इज बीइंग डन एट द रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम एंड आर आल्सो रिमूव्ड व्हेन देयर यूजफुल लाइफ स्पैन पीरियड इज ओवर. ट्रांजैक्शन डेटा वो डेटा है जो डिफरेंट सोर्सेज से डिफरेंट सिस्टम से एक्सट्रैक्ट किया जाता है और फिर कंपेयर किया जाता है किस डेटा से जो कि हमने डेटाबेस में स्टोर किया हुआ है. एक कंपैरेटिव स्टडी करने के बाद और ये इस टाइप का कंपैरिजन हम रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम पर करते रहते हैं और जब उस डेटा को जिसका कंपैरिजन किया है उसकी यूजफुलनेस ख़त्म हो जाती है तो उस डेटा को हम डेटा वेयरहाउस में से एक्सट्रैक्ट कर देते हैं. इट मींस रिमूव कर देते हैं और डिलीट कर देते हैं. नेक्स्ट अनदर कैटेगरी ऑफ द डेटा दैट इज़ यूज इन द डेटा वेयरहाउस इज डिराइव्ड डेटा और सेकेंडरी डेटा जो कि हम किसी और फाइल से डिराइव्ड करते हैं. Another category of the data is denormalized data. That is, this kind of data is prepared periodically. For what purpose? For online processing. Denormalized data वो data है जो हम online processing के लिए time to time prepare करते रहते हैं. But ultimately, the base of denormalized data is what? It's a transaction data. Now let's further talk about the online प्रोसेसिंग और ऑनलाइन एनालिसिस प्रोसेसिंग जिसको हम इन शॉर्ट कहते हैं दैट इज OLAP. इट मीन्स ऑनलाइन एनालिसिस प्रोसेसिंग. वॉट इज दैट? वॉट काइंड ऑफ प्रोसेसिंग इज दिस? यस,
it enables, that is, online analysis processing enables the analyst, managers and executives to gain insight into the data. हमारे executives, managers, analysts वो proper understanding extract कर पाते हैं उस data को, उस data के basis पर जो कि हमारा OLAP के अंदर stored होता है. प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग, एक विज़न, एक अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो जाती है हमारे मैनेजर्स की, और उस डेटा के बेसिस पे दे आर एबल टू टेक ऑन फास्ट, कंसिस्टेंट, इंटरैक्टिव डिसीजन. उनके डेटा, मैनेजर्स के डिसीजन लेने की टेंडेंसी जो है वो बढ़ जाती है, बिकॉज दे आर ईजिली, द डेटा दैट इज स्टोर्ड इन द OLAP is easily accessible to a wide variety of possible views. मतलब same data को हम different perspective से देख पाते हैं उसी information को, so that that information has been transformed from raw data to reflect the real dimensionality of the enterprises as understood by the user. जो हमारे users को समझ में आया उस data को reflect करने के लिए different transformation supply की जा सकती है with the help of OLAP techniques, right? Next, OLAP focus on to the data cube. हमारी एक बड़ी सी table के अंदर बहुत सारे columns हो सकते हैं, बहुत सारे attributes हो सकते हैं. वो एक particular column जिसको आप extract करके ऊपर processing apply कर सकते हैं, that could be an example of a data cube. Like city, product, time, number of units, amount of dollars, in terms of dollars, they can represent the example of a data cube. Now let's talk about the data warehouse schema. What is data warehouse schema? Schema is basically the structuring of data warehouse. How data warehouse is structured basically. First one is star schema. Second one is fact constellation schema. And the last one is snowflake schema. Let's talk one by one. Star schema. हमने अभी बात की कि data warehouse को हम organize करने के लिए, उसके structuring के लिए हमारे पास तीन type of schema है, so that we can organize the data inside the data warehouse. जब हम बात करते हैं star schema की, then it includes a single large and central fact table and one table for each dimension. Star schema ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हमारे पास दो काइंड ऑफ स्पेसिफिक टेबल्स होती हैं. वन इज सेट टू बी द फैक्ट टेबल एंड अदर इज सेट टू बी द डायमेंशन टेबल. फैक्ट टेबल हमेशा सेंटर में रखी जाती है, और इसमें फैक्ट टेबल को हम चाइल्ड टेबल भी बोलते हैं, क्योंकि फैक्ट टेबल के पास अपना ओरिजिनल डेटा के अलावा ये सारा डेटा अपना अदर डायमेंशन टेबल से डिराइव्ड करता है. और डिफरेंट डायमेंशंस के लिए हमारे पास डिफरेंट डायमेंशन टेबल्स होती हैं. Every fact point to one tuple in each of the dimension has additional attributes. हमारी जो fact table है वो different जितनी भी dimensions table उसके साथ associated होती हैं उसमें से important attribute अपने पास रखता है, इसके अलावा कुछ additional attributes भी store करता है. Star schema, one of the most important point regarding the star schema is that star schema does not capture the hierarchy directly. How? एक जो हायरार्की ऑफ डेटा होता है उसको हम कैप्चर नहीं कर पाते हैं बाय जस्ट सीइंग द स्टार स्कीमा ऑफ एनी डेटा वेयरहाउस. टू रीकैप, डिटेल्ड ट्रांजैक्शंस आर स्टोर्ड विद इन अ सेंट्रल फैक्ट टेबल विच मे बी पार्टीशन हॉरिजॉन्टली और वर्टिकल. तो कभी कभी हमें डेटा को इमिडिएटली रीकैप करने के लिए या उसका डिटेल्ड ट्रांजेक्शन निकालने के लिए कुछ डेटा को हम अपने सेंट्रल फैक्ट टेबल के अंदर स्टोर कर देते हैं, और फिर उसको हम पार्टीशन कर देते हैं, और ये पार्टीशन हॉरिजॉन्टली भी हो सकता है और वर्टिकली भी हो सकता है. नाउ हियर इज अ व्यू इन फ्रंट ऑफ यू दैट अ फैक्ट टेबल. हम एक एग्जांपल ले रहे हैं जिसमें हमारा एक फैक्ट टेबल है जिसके अंदर बहुत सारे की एट्रीब्यूट्स हैं, लाइक स्टोर की, प्रोडक्ट की, पीरियड की, यूनिट्स एंड प्राइस. इसकी अगर ये फैक्ट टेबल है तो इसकी डायमेंशन टेबल एक सेल्स हाउस की क्या क्या हो सकती है, स्टोर की, स्टोर नेम, सिटी, स्टेट, रीजन, ये हमारी कौन सी डायमेंशन टेबल है, स्टोर डायमेंशन टेबल.
एक हमने टाइम नाम की डायमेंशन टेबल भी बनाई है, जिसके एट्रीब्यूट्स कुड भी पीरियड की, ईयर, क्वार्टरली सेल्स को आई मीन दिखाने के लिए, मंथली डेटा को रिफ्लेक्ट करने के लिए। इसी टाइप से हमारा ये सारा स्टार स्कीमा ग्राफिकली रिप्रेजेंट किया जाता है। अनदर टाइप ऑफ स्कीमा इज स्नोफ्लेक स्कीमा, दैट इज द अनदर फॉर्म ऑफ द स्टार स्कीमा। अ सिंगल लार्ज एंड सेंट्रल फैक्ट टेबल एंड वन और मोर टेबल्स फॉर ईच डायमेंशन। डायमेंशन टेबल्स आर नॉर्मलाइज इज दैट स्प्लिट अप इन डायमेंशन टेबल इन टू द एडिशनल टेबल्स। स्नोफ्लेक स्कीमा की जब हम बात करते हैं तो स्नोफ्लेक स्कीमा में हमारी डायमेंशन टेबल को बेसिकली नॉर्मलाइज किया जाता है या स्प्लिट अप किया जाता है, उसको अदर सब टेबल्स में डिवाइड किया जाता है, जस्ट टू रिड्यूस द कॉम्प्लेक्सिटी एंड जस्ट टू नॉर्मलाइज द डेटा। जबकि स्टार स्कीमा में क्या हमने क्या स्टडी किया था, दैट इज वी आर हैविंग फैक्ट टेबल एज वेल एज डायमेंशन टेबल। स्नोफ्लेक स्कीमा में भी दोनों चीज़ें होती हैं हमारे पास, फैक्ट टेबल एज वेल एज डायमेंशन टेबल, बट इसमें हमारा जो है डायमेंशन टेबल को स्प्लिट अप किया जाता है। लाइक जैसे हमने पहले एग्जांपल कवर किया था कि हमारा एक स्टोर डायमेंशन टेबल थी जिसमें हमारे पे बड़े सारे एट्रीब्यूट्स थे, तो जब हमने उसको स्नोफ्लेक स्कीमा में कन्वर्ट किया तो उसके सिटी एट्रीब्यूट्स को हमने अनदर सब टेबल में डिवाइड कर दिया। अब सिटी के अंदर जब हम कुछ किसी के सिटी के बारे में बताते हैं तो उसमें क्या होता है, सिटी बताई जाती है, स्टेट बताया जाता है, रीजन बताया जाता है। तो जस्ट टू रिड्यूस द कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ द अवेलेबल डेटा सो दैट अंडरस्टैंडिंग गेट मोर डिफाइंड, वी हैव पार्टीशन द डायमेंशन टेबल इन टू द टू टेबल्स, यानी कि स्टोर डायमेंशन टेबल को हमने दो टेबल में डिवाइड कर दिया, स्टोर डायमेंशन प्लस सिटी डायमेंशन, दो अलग अलग टेबल्स बन गए और सिटी में सिर्फ और सिर्फ सिटी से रिलेटेड डेटा आएगा, राइट। इस स्नोफ्लेक स्कीमा का थोड़ा सा डिसएडवांटेज है, ड्रॉबैक्स हैं, दैट इट इज़ टाइम कंज्यूमिंग, और टाइम कंज्यूमिंग होता है इसी वजह से रिपोर्ट जनरेशन भी स्लो होता है। अनदर थर्ड कैटेगरी ऑफ द स्कीमा इज फैक्ट कॉन्स्टिलेशन स्कीमा, दैट इज मल्टीपल फैक्ट टेबल शेयर डायमेंशन टेबल्स। बहुत सारी फैक्ट टेबल मिलकर शेयर करती हैं डायमेंशन टेबल को। दिस स्कीमा इज व्यूड एज ए कलेक्शन ऑफ स्टार, हैंस कॉल्ड गैलेक्सी स्कीमा और फैक्ट कॉन्स्टिलेशन स्कीमा। हमारे इस फैक्ट कॉन्स्टिलेशन स्कीमा के अंदर बहुत सारा कलेक्शन होता है डायमेंशन टेबल का, राइट। सो सफिस्टिकेटेड एप्लीकेशन बेसिकली रिक्वायर सच काइंड ऑफ स्कीमा। अनदर इम्पॉर्टेंट पैरामीटर ऑफ दिस फैक्ट कॉन्स्टिलेशन स्कीमा इज दैट कि हम इसमें फैक्ट टेबल को भी डिवाइड कर सकते हैं, तोड़ सकते हैं, स्प्लिट अप कर सकते हैं। जैसे कि पहले हमने सेल्स एक फैक्ट टेबल की बात की थी जिसमें हमारे एट्रीब्यूट्स थे स्टोर की, प्रोडक्ट की, पीरियड की, यूनिट्स एंड प्राइस। उसी टेबल की कॉम्प्लेक्सिटी को रिड्यूस करने के लिए हमने एक शिपिंग फैक्ट टेबल भी इंट्रोड्यूस की जिसमें शिपिंग से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स अवेलेबल हैं, लाइक शिपिंग, शिपर की, स्टोर की, प्रोडक्ट की, पीरियड की, यूनिट्स एंड प्राइस। ये फैक्ट टेबल डिफरेंट अदर डायमेंशन टेबल से इंपॉर्टेंट पैरामीटर अपने अंदर स्टोर कर रहा है प्लस एडिशनल वन। नाउ लेट्स टेक अ रिवीजन टूर ऑफ द काइंड ऑफ स्कीमास दैट वी हैव कवर्ड। फर्स्ट वन वाज स्टार स्कीमा, अनदर वाज स्नोफ्लेक स्कीमा, एंड द लास्ट वन वाज फैक्ट कॉन्स्टिलेशन स्कीमा। स्टार स्कीमा में हमारे पास दो काइंड ऑफ टेबल होती है, फैक्ट टेबल एज वेल एज डायमेंशन टेबल। इसमें नॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डेटा होता है। अनदर स्कीमा इज स्नोफ्लेक स्कीमा जिसमें हम पार्टीशन कर देते हैं किसको, सिर्फ और सिर्फ डायमेंशन टेबल को। एंड थर्ड कैटेगरी ऑफ द स्कीमा इज दैट इज आवर फैक्ट कॉन्स्टिलेशन स्कीमा जिसमें हम पार्टीशन किसका करते हैं, फैक्ट टेबल का, ठीक है। दिस वॉज जस्ट ए रिविजन टूर जो आपको एक क्विक ग्रास्पिंग देगा रिगार्डिंग द थिंग्स दैट वी हैव कवर्ड, राइट। नेक्स्ट टॉपिक दैट वी आर गोइंग टू कवर इज OLAP ऑपरेशन। कौन कौन से ऑपरेशन हैं जो हम ऑनलाइन एनालिटिकल प्रोसेसिंग के अंदर कवर करते हैं। नेक्स्ट फर्स्ट वन इज ड्रिल डाउन, नेक्स्ट वन इज ड्रिल अप, एंड द नेक्स्ट वन इज स्लाइस एंड डाइस, एंड एट लास्ट अनदर OLAP operation is pivot table. By preparing the pivot table, we are able to
रीच टू अ डिसीजन। ड्रिल डाउन ऑपरेशन की जब हम बात करते हैं तो हम इसमें एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट की सब कैटेगरी को बिल्डअप करते हैं एंड वी मूव फ्रॉम टॉप टू बॉटम। कैटेगरी जैसे कुछ हम एग्जांपल लेते हैं, लाइक इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस है। इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस तो किचन में भी यूज़ होते हैं, तो किचन इज़ द सब कैटेगरी ऑफ द कैटेगरी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस। अब किचन में भी जब हम इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस की बात करते हैं तो उसकी भी बहुत सारे अप्लायंसेस है, उसके में किस अप्लायंस के बारे में हम बात कर रहे हैं उसको भी फर्दर स्पेसिफाई करना पड़ेगा। दैट विल बी सपोज आई एम टेकिंग द एग्जांपल ऑफ ए टोस्टर। टोस्टर इज़ द पार्ट ऑफ किचन, किचन इज़ एन किचन के अंदर हमारा क्या यूज़ किया जा रहा है, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज। तो आप देखेंगे इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज इज़ द मेजर कैटेगरी, उसकी सब कैटेगरी हो जाती है किचन एंड द नेक्स्ट वन इज़ द टोस्टर। सो हमारा जब ड्रिल डाउन ऑपरेशन किया जाता है तो हम भी अवेलेबल डेटा को इसी टाइप के हायरार्की में ऑर्गेनाइज करते हैं, वी मूव फ्रॉम टॉप टू बॉटम, राइट। अनदर एग्जाम्पल ऑफ OLAP दैट वी हैव कवर्ड इज ड्रिल अप ऑपरेशन। इट इज़ जस्ट द वाइस वर्सा ऑफ ड्रिल डाउन ऑपरेशन। ड्रिल डाउन में हम टॉप टू बॉटम आते हैं, इसमें हम बॉटम टू टॉप की तरफ मूव जाते हैं। यानी कि हमारे प्रीवियस एग्जांपल के हिसाब से अगर हम चलें तो वी आर मूविंग फ्रॉम टोस्टर टू किचन एंड फ्रॉम किचन टू इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस। तो यानी कि सब टू सब कैटेगरी से हम कैटेगरी की तरफ मूव हुए, देन कैटेगरी की तरफ, राइट। तो ये एक बॉटम अप अप्रोच रहती है जिसमें हम बॉटम से अप की तरफ मूव होते हैं। स्लाइस एंड डाइस, जिसमें हम अवेलेबल डेटा का एक पर्टिकुलर डेटा क्यूब निकाल लेते हैं, और ये ज़रूरी नहीं उस डेटा क्यूब में सारी अदर डायमेंशन जो कि एक बड़े डेटा वेयर हाउस का पार्ट है उस सबको लिया जाए। अगर हमारे एक डेटा वेयर हाउस का पार्ट है जिसमें हमने तीन डायमेंशंस कवर किए, फॉर एग्जांपल प्रोडक्ट, रीजन एंड एज वेल एज टाइम, तो जब हम उसका स्लाइस एंड डाइस ऑपरेशन करेंगे या OLAP ऑपरेशन करते हैं तो इट्स नॉट नेसेसरी कि तीनों डायमेंशन कवर किए जाए। वी कैन टेक ओनली टू, इट कुड बी टाइम और रीजन, राइट। सो in this way you can understood that what we are going to cover. Pivot table is another important tool to analyze the data at different level, right. Now can you think about the areas where we can apply this data warehousing technology? Yes, first one where you can use data warehousing technologies are marketing, to get the marketing solution. A marketing solution to ek bahut badi category hai. इसके अंदर हम क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ डेटा वेयर हाउस टेक्नोलॉजी, दैट इज मार्केटिंग का एक डेटाबेस बनाया जा सकता है। डेटा वेयर हाउसिंग की टेक्नोलॉजी को यूज़ करके आप मार्केटिंग एरिया में एक मार्केटिंग का डेटाबेस बना सकते हैं। कस्टमर क्या लॉयलिटी स्कीम जनरेट कर सकते हैं, कस्टमर की लॉयलिटी को टूवर्ड्स योर कंपनी कैसे बढ़ाया जा सकता है उसकी एक स्कीम जनरेट की जा सकती है। कस्टमर का प्रोफाइल एंड सेगमेंटेशन एनालिसिस कैन ऑल्सो बी अप्लाइड, and these are the things that comes under the marketing solution. Another one is retail. Retail is a very big industry aur aapko bahut sare R&D karne padte hain is type ki field mein survive karne ke liye. Kis type ka analysis, like for example retail industry cover lots of kind of analysis like sales analysis. Another one is promotion analysis, shrinkage analysis and the space planning. सेल्स एनालिसिस में हम प्रीवियस सेल और करंट सेल को एनालाइज करके फ्यूचर के सेल्स को प्रेडिक्ट कर सकते हैं। हाउ टू अप्लाई द प्रमोशनल स्कीम्स फॉर द लाइक सेल ऑफ अ पर्टिकुलर प्रोडक्ट, दैट ऑल कम्स अंडर द प्रमोशनल एनालिसिस। श्रिंकेज एनालिसिस, किस पर्टिकुलर प्रोडक्ट की सेल्स जो है डाउन जा रही है, तो देर आर डिफरेंट वेज बाय विच रिटेल इंडस्ट्री कैन मेक यूज ऑफ द डेटा वेयरहाउसिंग टेक्नोलॉजीज। अनदर इंडस्ट्री दैट इज making use of the data warehousing technologies, insurance people, what they do, they get the product profitability analysis by means of data warehousing technologies. Orphan analysis, even telephone companies bhi data warehousing technology ko use karte hain. Individual tariffing through call analysis, network analysis karte hain telephone companies. Now we are further talking about the application areas of data warehousing technology in the retail banking. कस्टमर की प्रॉफिटेबिलिटी एनालिसिस को अप्लाई किया जा सकता है बाय यूजिंग द डेटा वेयरहाउसिंग टेक्नोलॉजीज। कस्टमर स्कोरिंग एंड लोन डिसीजनिंग कैन ऑल्सो बी डन, राइट। सो एज ए होल इफ वी कंक्लूड द डेटा वेयरहाउस आर बिल्ड बेसिकली टू सपोर्ट लार्ज डेटा वॉल्यूम। जब हम बात करते हैं लार्ज वॉल्यूम डेटा की तो कंप्यूटर में हर चीज़ की कुछ डायमेंशंस होती हैं,
और डेटा वेयरहाउस के वॉल्यूम की जब बात करते हैं, इट कुड बी 100 GB ऑफ द डेटाबेस. सो अ डेटा वेयरहाउस आर बिल्ट टू सपोर्ट लार्ज डेटा वॉल्यूम बट इन ए कॉस्ट इफेक्टिव मैनर. अ रिटेल सेल्स एनालिसिस डेटा वेयरहाउस वेयर द फर्स्ट प्रोडक्शन फेज रिक्वायर्स एन इनिशियल 50 GB ऑफ डेटा विच देन इज लाइकली टू ग्रो टू 1 TB ऑफ डेटा ओवर द 2 years. एक कंपनी का जो डेटा वेयरहाउस हम क्रिएट करते हैं हर 2 साल के बाद लगभग डबल हो जाता है थ्रू द एडिशन ऑफ डिटेल्ड कस्टमर ट्रांजेक्शन. इसके अलावा जब हम बात करते हैं डेटा वेयरहाउसिंग की, तो डेटा वेयरहाउस जो है एक बहुत ही बिग कॉन्सेप्ट है जिसमें हम बहुत सारे इंटेलिजेंट डिसीजन एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं रिगार्डिंग द बिजनेस ऑपरेशंस. सो दैट इज़ व्हाई इट इज़ सेड के द डेटा दैट इज स्टोर्ड इनसाइड द डेटा वेयरहाउस इट गेट जस्ट डबल इन विद इन 2 years, क्योंकि हम उसमें कस्टमर की डिफरेंट ट्रांजेक्शन के डेटा को स्टोर करते हैं. सो इट इज़ द प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द डेटा वेयरहाउस मैनेजर टू अपडेट दीज डेटा वेयरहाउस पीरियोडिकली सो दैट द एंटायर ऑपरेशन कैन बी स्ट्रीमलाइंड. सो एट लास्ट वी आर गोइंग टू कवर अ काइंड ऑफ रिविजन टूल दैट वॉट वी हैव कवर्ड टूडे. इन नटशेल वी आई एम गोइंग टू इंट्रोड्यूस दैट वी हैव कवर्ड मल्टी डायमेंशनल डेटा मॉडल्स, what sort of database we basically use in the data warehousing, online analysis processing kya hota hai ye bhi humne cover kiya hai, what is data cube, and we have also covered data warehousing schemas, and apart from this we have covered different OLAP operations and the application areas of data warehousing technologies where data warehousing can be applied, right? Now at last we are again here for the questions for you people. That is, firstly you have to define different OLAP operation, जो आज के session में हमने cover किया था. We have to write the 10 points for the same. Apart from this, next question is that you have to write the 10 points about the data warehousing schema. It's very important from the examination point of view also, right? Thank you.